अहमदाबाद मुंसिपल कॉरपोरेशन दिन प्रतिदिन सड़कों पर उनकी वाहनों से जनता की जान ले रहा है यानी कि कहीं ना कहीं ए एम टी एस हो बी आर टी एस हो या डोर टू डोर की गाड़ियाँ हो इनकी अकस्मात के कारण अहमदाबाद शहर में लगातार एक्सीडेंट होते जा रहे हैं आज सुबह ही एक डोर टू डोर की गाड़ी के द्वारा जमालपुर विस्तार में एक टक्कर मारी गई जिसमें कई लोग घायल हुए और एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई सबसे बड़ा सवाल तो ये उठता है कि इतने सारे अकस्मात होने के बाद भी अहमदाबाद मुंसिपल कॉरपोरेशन सिर्फ सामान्य पेनाल्टी उनके कॉन्ट्रेक्टर पर लगाता है लेकिन कोई भी बड़ी कार्रवाई की नहीं जाती कांग्रेस पार्टी यह कहना चाहती है कि अहमदाबाद मुंसिपल कॉरपोरेशन की वहीकल्स के द्वारा हो रहे अकस्मात में जो भी व्यक्तियों की मृत्यु होती है उनके परिवार को कंपेन्शन दिया जाए यानी कि वर्तर दिया जाए कांग्रेस पार्टी यह मांग करती है कि आज भी जो डोर टू डोर की गाड़ी के द्वारा जिस व्यक्ति की मृत्यु हो गई है उसके परिवारजनों को पाँच लाख रुपये का कम्पेंजेशन अहमदाबाद म्यंसिपल कॉरपोरेशन द्वारा दिया जाए और कांग्रेस पार्टी ये भी मांग करती है कि एक पॉलिसी बनाई जाए कि जो भी अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की व्हीकल्स होती है जिनके द्वारा अकस्मात होते हैं और जिनमें कोई व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है उन एक पॉलिसी बनाकर उन सभी पीड़ित परिवारों को कंपेन्सेशन दिया जाए एक सामान्य पेनाल्टी लगाकर

આ પ્રકારની ઘટના ચલાવી લેવામાં આવી નહીં એને આપણે વાત કરીએ કે એજન્સીને દંડાત્મક કાર્યવાહી તદઉપરાંત આપણે વાત કરીએ કે આવનાર સમયગાળા દરમિયાન તમામના ડ્રાઈવરોના લાઇસન્સ વેરિફિકેશન કરવામાં આવશે અને તદઉપરાંત આપણે વાત કરીએ કે આ નિયમિત ચાલે આ પ્રકારની ઘટના કોર્પોરેશન ચલાવી લેવા માગતું નથી કેટલું દંડ કરવામાં આવ્યું છે દંડની કાર્યવાહી લગભગ એને એક લાખ રૂપિયા જેટલી હાલ દંડની કાર્યવાહી કરવામાં આવેલી છે